हेलो फ्रेंड्स। तो कैसे हैं आप लोग। आज बताएंगे कि पबजी में इवेंट मोड जो अभी नया आया है ज़ॉम्बीज़ वाला, उसमें सर्वाइव कैसे करें और जिधर वो जगह जिधर ज़ॉम्बीज़ नहीं आते। मैं वीडियो को पॉज कर लेता हूँ तक स्टार्ट होने तक। तो मैं अब आपको दिखाऊंगा कैसे वो जगह है जिधर ज़ॉम्बीज़ नहीं आ सकते। उस जगह बस यही है, इस ट्रक के अंदर एक भी ज़ॉम्बीज़ नहीं आ सकता। वो फुल प्रूफ बोल रहा हूँ। जाके लूट करेंगे, फिर रात होगी तो आपको मैं डेमो करके दिखाता हूँ। गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना वीडियो को। देखो फ्रेंड, ये कितने सारे ज़ॉम्बीज़ हैं, कोई अंदर नहीं आ सकता। वो देखो मोटा वाला ज़ॉम्बी, ये भी नहीं आएगा, कोई नहीं आ सकता फ्रेंड। देख लिया फ्रेंड। ये ट्रक है ज़ॉम्बी। देख रहा फ्रेंड, सुबह भी हो गई।